दोस्तों, इस बात से तो हर कोई वाकिफ है कि हिचकी थोड़ी देर में ही किसी को परेशान करने के लिए काफी है। लेकिन जरा आप सोचिए कि यह हिचकी आपको उम्र भर सताए तो आपका क्या होगा। जी हाँ, आपको बता दें, चार्ल्स ऑसबॉर्न ने अपनी पूरी जिंदगी इन हिचकियों के साथ बिताई। ऐसा नहीं है कि वो बचपन से इसके शिकार थे। दरअसल चार्ल्स ऑसबॉर्न जब 28 साल के थे तब एक दिन अचानक उन्हें हिचकी आई और उनके मरने तक वो साथ रहीं। उन्हें हर मिनट 40 बार हिचकी आती थी। 1990 में एक दिन पहले उनकी हिचकियां बंद हुई और अगले ही दिन उनकी मौत हो गई। सिर्फ एक ही दिन मिला उन्हें बिना हिचकियों के जीने का अपनी पूरी जिंदगी में। 595 मिलियन बार उन्हें ये आई थी और ये एक अजीब वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें।